एक बार की बात है। एक घने जंगल में सारे जानवर मिलजुल के रहते थे। जंगल के राजा बब्बर शेर की वजह से अब जंगल में कोई भी शेर किसी जानवर के बच्चे का शिकार नहीं कर सकता था। जंगल के इस नए कानून की वजह से सारे जानवर जंगल के राजा बब्बर शेर की बहुत इज्जत करते थे। मैं बब्बर शेर, इस जंगल का राजा, ये ऐलान करता हूँ कि आज से कोई भी शेर किसी जानवर के बच्चे का शिकार नहीं करेगा। ये जंगल हम सबका है और यहाँ सबको जीने का हक है। महाराज की जय हो। जय हो महाराज की। जंगल के नए कानून से सारे जानवर बहुत खुश थे और जानवरों के बच्चे अब बिना डरे आराम से बाहर खेल सकते थे। जंगल में सब कुछ सही चल रहा था। तभी एक दिन जंगल में एक पागल शेर आता है। खा जाऊंगा, सबको खा जाऊंगा, बहुत भूख लगी है, किसी को नहीं छोड़ूंगा, खा जाऊंगा सबको। पागल शेर जंगल के कानून को नहीं मानता था। उसे तो बस छोटे बच्चों का शिकार करना पसंद था। चिंटू हिरन अपनी माँ से बाहर खेलने जाने के लिए जिद कर रहा होता है। माँ, मैं बाहर खेलने जाऊँ? बोलो ना माँ, मैं खेलने जाऊँ ना? नहीं बेटा, दिन ढलने को है और अब कुछ ही देर में रात भी हो जाएगी। पर माँ, मैं तो एक छोटा बच्चा हूँ ना, और राजा ने कहा है छोटे बच्चों का कोई शिकार नहीं करेगा। पर बेटा, नहीं माँ, मुझे खेलने जाना है, मेरे दोस्त इंतजार कर रहे हैं, मैं जल्दी वापस आ जाऊंगा। ठीक है जा, पर 1 घंटे में वापस आ जाना, वरना बहुत मार पड़ेगी। चिंटू हिरन खेलने निकल जाता है, लेकिन चिंटू हिरन को नहीं पता था कि झाड़ियों के पीछे से पागल शेर घात लगाए उसका इंतजार कर रहा था। अरे वाह, हिरन का बच्चा, हिरन का बच्चा, इसे खाने में तो बहुत मजा आएगा। तभी चिंटू हिरन के सामने पागल शेर आ जाता है। कहाँ जा रहे हो बच्चे, इतना नरम गोश्त लेकर? आज तुम्हें खाने में बहुत मजा आएगा, भूख भी बहुत जोरों की लगी है मुझे। तुम मुझे नहीं खा सकते। और वो क्यों भला? अगर तुमने मुझे खाया तो राजा बब्बर शेर तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। छोटे बच्चों को खाना मना है। अगर तुमने ऐसा किया तो तुम जंगल के कानून को तोड़ दोगे। मैं किसी कानून को नहीं मानता, मुझे तो बस भूख लगी है और मैं तुम्हारा नरम नरम गोश्त खाना चाहता हूँ। ये सब पेड़ पे बैठा गोलू बंदर देख लेता है। पागल शेर चिंटू हिरन को अपने जबड़े में दबा के अपनी गुफा में ले जाता है। काफी देर हो जाती है। जब चिंटू हिरन घर नहीं आता तो माँ हिरन परेशान होकर चिंटू हिरन को ढूंढने निकल जाती है। चिंटू, चिंटू बेटा, हे भगवान, न जाने कहाँ चला गया मेरा चिंटू। हाथी दादा, क्या आपने मेरे बेटे चिंटू को देखा? नहीं तो क्या बात है बहन, इतना परेशान क्यों हो? मेरा बेटा खेलने निकला था, अभी तक घर नहीं आया। फिकर मत करो बहन, यही कहीं होगा, आ जाएगा। नहीं आएगा। नहीं आएगा, नहीं आएगा। क्या बात है बंदर? तुम्हारे बेटे को पागल शेर ले गया। कह रहा था वो उसे आज रात खा जाएगा। पागल शेर जंगल के कानून को नहीं मानता। क्या? मेरा बेटा चिंटू? पागल शेर उसे मार देगा, अब क्या करे? बहन तुम फिकर मत करो, हम महाराज के पास चलते हैं, वो जरूर हमारी मदद करेंगे। माँ हिरन और हाथी दादा महाराज के पास मदद के लिए जाते हैं और उन्हें सारी बातें बताते हैं। क्या कहा? उस पागल शेर की इतनी हिम्मत, उसने जंगल के कानून को तोड़ा, उसे इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। महाराज, मेरे बच्चे चिंटू को बचा लीजिए। फिकर मत करो, चिंटू को कुछ नहीं होगा।
इधर पागल शेर अपनी गुफा में चिंटू हिरन को ले आया था। छोड़ दो, मुझे घर जाना है। छोड़ दूं? तुझे छोड़ दूंगा तो मैं क्या खाऊंगा? अगर तुमने मुझे खाया तो महाराज तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। मैं नहीं डरता किसी महाराज से। अब बहुत बातें हो गई, अब थोड़ी पेट पूजा की जाए। पागल शेर जैसे ही चिंटू को मारने के लिए छलांग लगाता है, वहाँ पे राजा बब्बर शेर आ जाती है। पागल शेर, तुमने जंगल के कानून को तोड़ा, अब तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। ये खा जाऊंगा, सबको खा जाऊंगा, महाराज को भी खा जाऊंगा। पागल शेर और महाराज बब्बर शेर के बीच लड़ाई होती है। पागल शेर महाराज बब्बर शेर को मार के थोड़ा सा घायल कर देता है और चिंटू हिरन को फिर से अपने जबड़े में दबा के भागने लगता है। बब्बर शेर और जंगल के बाकी जानवर सभी पागल शेर का पीछा करने लगते हैं। थोड़ी दूर जाके पागल शेर एक पेड़ पे चढ़ जाता है। पागल शेर, छोड़ दो चिंटू को, वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। जो भी हो, पहले मुझे अपनी पेट पूजा करनी है। मुझे छोटे बच्चों का मांस बहुत पसंद है। खा जाऊंगा, खा जाऊंगा। माँ, बचाओ मुझे। तभी वहीं थोड़ी दूर उसी पेड़ पे बैठा गोलू बंदर आता है और एक लाठी से पागल शेर के मुंह पे मारने लगता है। अरे, मुझे चक्कर आ रहा है। गोलू बंदर चिंटू हिरन की जान बचा लेता है और उसे उसकी माँ को दे देता है। बब्बर शेर गोलू बंदर से बहुत खुश होती है। पागल शेर दबे पांव वहाँ से भागने ही वाला होता है कि बब्बर शेर उसे पकड़ लेते हैं और उसे बहुत मारते हैं। आखिरकार पागल शेर को हमेशा के लिए जंगल छोड़ के जाना पड़ता है और फिर से सभी जानवर खुशी खुशी जंगल में रहते हैं।